बदलते मौसम में अपने आप को सर्दी जुकाम खांसी और कफ की समस्या से बचाने के लिए दोस्तों आपके साथ में बहुत ही बेहतरीन सा उपाय शेयर कर रही हूँ, क्योंकि जैसे ही मौसम बदलते हैं तो ये समस्याएं सभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर लेती हैं। तो इनसे बचने के लिए और इनको ठीक करने के लिए आपके साथ में जो उपाय शेयर कर रही हूँ ये पूरी तरह से घरेलू रहेगा दोस्तों। घर की जो रखी हुई चीज़ें हैं उन्हीं को आजमा कर एक दो चीज़ों का इस्तेमाल करना है, बहुत ज़्यादा चीज़ें भी नहीं। और आप अपनी इस समस्या से, जैसे जुकाम है, सर्दी है, खांसी है, कफ है, बिल्कुल ठीक हो सकते हैं 3 दिन में। तो सबसे पहले तो इसकी सामग्री देख लेते हैं और इस नुस्खे को कैसे बनाएंगे आगे वीडियो में आप बने रहना। बिल्कुल आसान नुस्खा है, 5 मिनट में बनाकर ही आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस नुस्खे के लिए जो हमने सामग्री ली है वो आप देख रहे हो, वो है हमारे पास काली मिर्च। दोस्तों काली मिर्च जो होती है ना, ये इन समस्याओं को जड़ से ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। काली मिर्च जो है आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करती है, क्योंकि यह जो होती है ना, ये कोशिकाओं को पोषण देती है और उन्हें डैमेज होने से बचाती है। जो इस तरह के बदलते मौसम के जो मौसमी हमले होते हैं ना, उनसे भी आपको बचाती है। हर तरह से आपको स्वस्थ रखती है, आपके हार्ट से लेकर ब्रेन तक सभी चीज़ों को स्वस्थ रखने वाली ये चीज़ है दोस्तों। इसलिए इनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। आप इसे आसानी से आजमा सकते हो और बहुत ही कम क्वांटिटी में जो है आजमाना होता है। तो आपको घर में रखी हुई काली मिर्च 1 चम्मच साबुत ले लेनी है और उसका पाउडर बनाना है। जब भी आप ये नुस्खा आजमाए तो तुरंत ही इसका पाउडर बनाना। आप घर में ज़्यादा पुराना पाउडर रखा हो तो उसका इस्तेमाल ना करना। उसको खाने वगैरह में आप कर सकते हो, लेकिन नुस्खे के लिए आप ताज़ा बना हुआ जो इसका काली मिर्च का पाउडर है वो इस्तेमाल करना दोस्तों। अब इस नुस्खे को तैयार कैसे करेंगे? पाउडर बना के किसी डब्बी में भर के रख लेना आप, और उसको आप सर्दियों में बार बार इस्तेमाल कर सकते हो, महीने भर तक। उसके बाद में इस पाउडर को खाने में इस्तेमाल कर ले, और इसके इस तरह के जो नुस्खे लेने होते हैं उसके लिए ताज़ा बना ले। अब आपको लेना है इस नुस्खे को तैयार करने के लिए 1 गिलास गर्म पानी। पानी अच्छा कड़क गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा उबलता हुआ भी नहीं और एकदम नॉर्मल सा भी नहीं, थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। इसमें आपको इतना पाउडर डालना है, यानी कि 3 चुटकी जितना कि 10 काली मिर्च का पाउडर होता है एक बार में, इतना आपको डाल लेना है। और अगर आप शुरुआत में थोड़ा सा, जैसे आप 7-8 काली मिर्ची के जितना लेना चाहते हैं तो उतना भी ले सकते हो, लेकिन इसकी जो खुराक होती है ना एक बार की, वो कम से कम 10 काली मिर्च का पाउडर जो है होना चाहिए दोस्तों। ये जो काली मिर्च होती है ये पेट में गर्म भी नहीं पड़ने देती है, उल्टा ये पेट में अच्छी होती है, आपके हाजमे के लिए अच्छी होती है, हर तरह से अच्छी होती है। तो इनसे नुकसान कुछ भी नहीं होता है, फ़ायदेमंद ही होती है। इसके बाद में अगली जो चीज़ आपको लेनी है वो लेना है शहद दोस्तों। शहद भी आप लेंगे तो अच्छे ब्रांड का लेना, तभी आपको फ़ायदा होगा। और ये नुस्खा इस तरह का है, 1 चम्मच शहद आपको पानी के अंदर मिक्स कर लेना है। ये नुस्खा इस तरह का है कि जब आप लेंगे ना तो 5 मिनट में ही आपको, चाहे कैसा ही भयंकर जुकाम हो, खांसी हो, कफ की समस्या हो, सर में दर्द हो, आपको लग रहा हो कि बुखार आने वाला है। कई बार सर्दियों में जब मौसम चेंज होता है और हम हल्का फुल्का सर्दी जुकाम भी हो जाता है ना, तो ऐसे लगता है, शरीर टूटने लगता है, जैसे बुखार आ जाएगी। तो उसमें भी ये फ़ायदा करेगा। आप बनाकर ले सकते हो। आपको 20 मिनट में ही ऐसा लगेगा कि शरीर में एनर्जी सी आ गई है और आप खुद में ही अच्छा महसूस करने लगेंगे। तो 1 चम्मच अच्छे ब्रांड का शहद आपको इसके अंदर मिक्स करना है। अच्छे ब्रांड का शहद मैं इसलिए बोल रही हूँ दोस्तों कि बाज़ार में आजकल मिलावटी शहद भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आप जब भी लें, जो चीज़ें प्योर लेंगे ना आप, तभी आपको जो है इसके फ़ायदे होते हैं। अगर आपने समझो बाज़ार से शहद लेकर आया है और वो शहद ही बढ़िया नहीं हुआ तो फ़ायदा नहीं होगा। काली मिर्च है, अगर आपने ये बहुत ज़्यादा पुरानी पाउडर घर में रखी हुई है उसका इस्तेमाल कर लेंगे तो क्या होता है, इनके जितने भी एसेंशियल ऑयल होते हैं जो आपको फ़ायदा देते हैं इस तरह के नुस्खों में, वो सूख जाते हैं, ज़्यादा दिन तक पाउडर बना रखा रहता है तो उड़ जाते हैं वो। तो आपको तुरंत ही काली मिर्च को पीस कर और फिर उसका महीने 20 दिन तक इस्तेमाल करें। उसके बाद में आप दोबारा बनाकर इस्तेमाल करें नुस्खों के लिए। नहीं तो क्या होता है, काफ़ी पुराना रहता है तो उतना फ़ायदा नहीं होता है, इसलिए मैं यहाँ पे बता रही हूँ। तो ये हमने 1 गिलास पानी जो है यहाँ पे तैयार कर लिया है, इसमें दोनों चीज़ मिक्स कर ली है। आपको 1 चम्मच शहद और 3-4 चुटकी काली मिर्च, यानी कि 10 काली मिर्च के जितना पाउडर इसमें ऐड करना है। इसी तरीके से आपको ये बनाना है
और आपको जैसे ही ऐसे लगे आपको छींक आ रही है, सर्दी जुकाम जैसा लग रहा है, भारीपन लग रहा है सर में, तो आप इसे ले लें। तुरंत 20 मिनट में आपको फ़ायदा नज़र आ जाएगा। इसके साथ साथ आप इस नुस्खे को जो है ना, अगर डायरेक्ट काली मिर्च का पाउडर नहीं लेना चाहते हैं आप, तो 10-15 काली मिर्च डालकर पानी को उबाल लेना, और फिर वो हल्का सा गर्म सा रह जाए ना, उसके बाद में उसमें शहद मिक्स करना और फिर भी पी सकते हो। तो इस तरह से भी आप जो है इसे ले सकते हो। काली मिर्च साबुत डाल रहे हैं तो हल्का सा उसे तोड़कर डालना और फिर छान कर पानी आप ले लेना, और उसके बाद में इसमें शहद मिक्स करना। जब वो थोड़ा सा गुनगुना सा रह जाए, बहुत ज़्यादा गर्म में शहद मिक्स ना करना, फिर आप ले लेना। इस तरीके से भी आप, दोनों में से कोई भी तरीका आपको पसंद आए वो आजमा लेना। अगर किसी को पानी के साथ में नहीं लेना है तो आप जो है 1 चम्मच शहद के अंदर 10 काली मिर्ची के जितना पाउडर डाल के काली मिर्च का, और वो भी चाट कर खा सकते हो, और ऊपर से आप पानी पी सकते हो। तो इस तरीके से भी आप इस नुस्खे को आजमा सकते हो। ना तो ये कफ जमा होने देता है, बहती नाक में भी फ़ायदा करता है और बंद नाक में भी फ़ायदा करता है। छींक आ रही है तो पानी गर्म करके आप, जैसे बताया है मैंने, इसके अंदर मिक्स करके चीज़ें इस तरीके से लेना। नुस्खा आपको पूरा पूरा फ़ायदा देगा दोस्तों। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।